3 दिन तक बारिश के बाद वनराज वन के हर जानवर सुरक्षित थे, लेकिन खच्चर मंटू भूख और पछतावे की आग में तड़प रहा था। बारिश अब रुकने का नाम नहीं ले रही थी और जंगल की जिंदगी बदलने लगी। मंटू भाई, देखो बादल छा रहे हैं, बरसात आने वाली है। बरसात में बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा। तुम भी अभी से खाना इकट्ठा कर लो। अरे गौरी बहन, तुम्हें तो हर वक्त टेंशन रहती है। मैं तो बारिश में झूम झूम कर गाने वाला हूँ। खाना वाना की चिंता मैं नहीं करता। तुम्हारा ये मजाक कल तुम्हें रुला देगा। बरसात कई दिन चलेगी, कुछ मिलना आसान नहीं होगा। आज मेहनत कर लो वरना पछताना पड़ेगा। तुम तो हमेशा डराती रहती हो। जंगल में हर तरफ घास ही घास है। मैं तो मौज मस्ती में जीऊंगा। हम सब मेहनत कर रहे हैं ताकि कल भूखे ना रहे। समझदारी इसी में है कि वक्त पर तैयारी हो। मुझे डर है तुम बड़ी मुश्किल में फंसोगे। मुझे किसी चीज की फिक्र नहीं। मेरे लिए आसमान से भी इंतजाम आ जाएगा। तुम चाहो तो परेशान होती रहो। मंटू भाई, ये बादल देखे, बरसात नजदीक है। मैंने तो पहले से ही खाना जमा कर लिया है। तुमने कुछ इंतजाम किया या नहीं? रेखा बहन, तुम भी वही राग अलाप रही हो। सब खाना वाना इकट्ठा करने में लगे हैं, पर मैं तो मस्ती में जीने वाला हूँ। तुम ये समझ क्यों नहीं रहे? बरसात खेल नहीं है, भूख बहुत बड़ी सजा है। समझदारी इसी वक्त काम आती। तुम सबकी बातें एक जैसी हैं। मुझे तो इसमें कोई खतरा नजर नहीं आता। तुम सब परेशान हो, पर मैं आजाद हूँ। मंटू, ये आजादी कल तुम्हें रुलाएगी। कुदरत का नियम है, जिसने मेहनत की वही बचेगा। अरे तुम भी भविष्यवक्ता बन गई हो। मुझे भूखा कौन रहने देगा? इस जंगल में बरसात आएगी तो और घास उगेगी। बकरी गौरी और लोमड़ी रेखा का समझाना भी मंटू पर बेअसर रहा। वो अपनी हंसी और मौज में खोया रहा, जबकि बारिश का तूफान धीरे धीरे नजदीक आ रहा था। बारिश अब रुकने का नाम नहीं ले रही थी। सभी जानवर सुरक्षित थे, लेकिन मंटू की हंसी अब थमने लगी। हे भगवान, ये बारिश तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही। हर तरफ पानी ही पानी है। खाने का एक टुकड़ा भी नहीं। पेट में आग लगी है। क्या करूं समझ नहीं आ रहा। देखो हिरण्य बहन, यह समय बहुत कीमती है। बरसात आने से पहले जितना संभव हो उतना खाना जमा करना होगा। बिल्कुल सही कहा कालू भाई। बरसात में बाहर निकलना मुश्किल है। मैं तो जितने फल मिले सब रख लूंगा। कल को किसी और पर निर्भर नहीं रहना चाहिए। अरे वाह, तुम दोनों तो मजदूरों जैसे लग रहे हो। दिन रात यही बोझ उठाते रहोगे क्या? जिंदगी मौज के लिए है, काम के लिए नहीं। मंटू भाई, यह मजाक का वक्त नहीं है। तुम्हें भी अब तक समझ जाना चाहिए। कल जब भूख लगेगी तो हंसी नहीं आएगी। हम सब मेहनत कर रहे हैं ताकि सुरक्षित रहें, लेकिन तुम सबको हंसी का पात्र बना रहे हो। यह लापरवाही तुम्हें बहुत महंगी पड़ेगी। तुम सब मुझे डराते हो, लेकिन मैं डरने वाला नहीं। जंगल में घास की कोई कमी नहीं है, ये सोचना सबसे बड़ी भूल है। बरसात महीनों तक चल सकती है। आज तैयारी नहीं की तो कल हाथ मलते रहोगे। मैं तो बारिश में भी झूम कर गाऊंगा। चिंटू भाई, तुम भी वही उपदेश दे रहे हो। मैं तो कहता हूँ ज्यादा सोचना ही सबसे बड़ी बीमारी है। गधा मंटू ने हिरन चंचलहा, कालू, ज़ीब्रा और खरगोश चिंटू सबकी बातों को हंसी में उड़ा दिया। जंगल भर में मेहनत का माहौल था, लेकिन मंटू अकेला था जो मस्ती में खोया था। अरे देखो, बारिश शुरू हो गई। जिसने तैयारी नहीं की वो फंस जाएगा। सब जल्दी जल्दी अपने घर पहुंच जाओ। वाह, कितनी मजेदार बारिश हो रही। देखो मैं कैसे बूंदों में नाच रहा हूँ। तुम सब डरपोक हो, बारिश का मजा लेना। ये खेल नहीं, परीक्षा है। आज की मौज कल तुम्हें रुलाएगी। मैं तो कहता हूँ भगवान ने सबको दिया है, मुझे चिंता क्यों करनी चाहिए? तुम सबका यही हाल है, हर वक्त डर का नाम लेते हैं। चिंता नहीं, समझदारी जरूरी है। बरसात कई दिनों तक चल सकती है। बाहर जंगल की हरियाली बस आंखों का धोखा है। गधे, अब भी वक्त है, संभल जा, वरना बारिश का ये पानी तेरी भूख का तूफान बनेगा। तेरे पास कुछ नहीं है, ये तू खुद जानता है। मैं देख लूंगा। मेरी किस्मत मुझसे बेहतर है। तुम सब लोग बस मुझे नीचा दिखाना चाहते हो। देखा गधे, हमने क्या कहा था। हम सब ने मेहनत करके इंतजाम किया। गधे, अब तू परेशान है क्योंकि तूने कुछ नहीं सोचा। मैं तो इसे मजाक समझा था, लेकिन ये भूख अब मेरी जान ले रही है। काश तुम्हारी बात मैंने मान ली होती। हिरण्य के पास मदद न पाकर गधा चिंटू के पास जाता है। भाई चिंटू, मेरी मदद करो।
मुझे खाने को कुछ भी दे दो, पेट में आग लगी है। गधे, सबको तूने बेवकूफ समझा, वही बेवकूफी अब तेरे गले पड़ गई है। अब तू इस तूफान में अकेला है और यही तेरी गलती है। गधे, आज हमें मेहनत का फल मिल रहा है। हम आराम से खाना खा रहे हैं, लेकिन तेरे पास तो खाली पेट और पछतावा है। मैं अब पछता रहा हूँ भाई, पर मुझे बारिश ने घेर लिया है। राहत कहीं से भी नहीं मिल रही। 3 दिन तक लगातार बारिश के बाद हर जानवर सुरक्षित थे, लेकिन भूखा गधा पछतावे की आग में तड़प रहा था। कालू भाई, सच में मैं बहुत भूखा हूँ। न मेरे पास ताकत बची है न घास। कृपा करके थोड़ी मदद कर दो। मंटू भाई, तूने हम सब की चेतावनी समझी ही नहीं। तू आज मेरे पास आया है क्योंकि तेरा घमंड टूटा है। हाँ कालू भाई, मैं मानता हूँ कि मेरी गलती है। मैंने सबकी सलाह को मजाक समझ लिया था। अब मुझे सजा मिल रही है। गलती मानना अच्छी बात है गधे, लेकिन मदद पाने के लिए मेहनत भी करनी पड़ती है। क्या तू अब मेहनत करेगा? हाँ, मैं अब समझ गया हूँ कि आलस का क्या अंजाम होता है। मैं तैयार हूँ मेहनत करने के लिए। मुझे बस थोड़ा सहारा चाहिए। हम सब ने मिलकर बरसात से पहले मेहनत की। अगर तू अब सच में बदलना चाहता है तो हम तुझे सिखाएंगे। कालू भाई, मैं अब सीखना चाहता हूँ। अपनी गलती मैं सुधारना चाहता हूँ। मुझे भी मौका दो। ठीक है गधे, मौका तुझे मिलेगा, लेकिन याद रखना, ये आखिरी बार। अब तू हमारी मदद से मेहनत करना सीख। गधे ने पहली बार दिल से अपनी गलती मानी। हिरन और ज़ीब्रा ने तय किया कि उसे मेहनत और समझदारी की असली कीमत सिखाई जाएगी। जंगल में लकड़ी इकट्ठा करना आसान काम नहीं है। मैं समझ गया हूँ कि मेहनत ही काम आती है। पानी भी मैं जमा कर रहा हूँ सबको, ताकि पीने को मिले। ये काम आसान नहीं है, लेकिन मैं हार नहीं मानूंगा। अब मैं समझ गया हूं कि पेट भरने का हक मेहनत से आता है। मैं पहले मस्ती में खो गया था, लेकिन अब समझ गया हूं मेहनत का असली मतलब यही है। अब मैं हार नहीं मानूंगा। मैं समझ गया हूं कि पेट भरने का हक मेहनत से आता है। आज मैं भी कुछ कर दिखाऊंगा। भाई गधे, तेरा बदलता रूप देखकर अच्छा लग रहा है। तू अब मजाक नहीं बल्कि मेहनत कर रहा है। यही रास्ता असली है। हाँ लोमड़ी, मैं पहले सबको मूर्ख समझता था, लेकिन असल में मैं खुद सबसे बड़ा मूर्ख था। मैं अब हर पल मेहनत करना चाहता। भाई गधे, ये जज्बा बनाए रखना। अब तेरी मेहनत पूरे जंगल को सहारा दे सकती है। कालू भाई, अब मैं किसी को निराश नहीं करूंगा। भाई, ये बदलाव देखकर मेरा दिल पिघल गया। अब तुम पहले जैसा नहीं रहा। तेरी मेहनत ही तेरा असली साथी है। धन्यवाद बकरी बहन। शुरुआत से ही तूने मुझे समझाया था। मैंने काश तेरी बात पहले मान ली होती। अब मैं हर पल तेरे शब्द याद रखूंगा। गधे ने मेहनत करना शुरू कर दिया। अब वो समझ चुका था कि मस्ती नहीं, मेहनत ही जीवन का सहारा है। वाह, ये धूप कितनी प्यारी लग रही है। बारिश के बाद ये उजाला, लगता है जैसे नई जिंदगी मिल गई हो। हाँ गधे भाई, ये सब मेहनत का इनाम है। हमने पहले तैयारी की थी, तभी आज चैन से खा रहे हैं। तू भी अब इस पल का आनंद उठा सकता है। बकरी बहन, तूने अगर आखिरी वक्त मेरी मदद ना की होती तो मैं मर ही जाता। तेरा ये उपकार मैं कभी नहीं भूलूंगा। गधे को बारिश की इस कहानी ने जिंदगी का सबसे बड़ा सबक दिया। उसने समझ लिया कि मेहनत ही असली ताकत है। ऐसी ही कहानियों को देखने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।